हेलो गाइस, वेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो फाइनल आम आसे सिमला रे जस्ट आसी पहुँचलु। राति सारा माने आसलु गाड़ी आसलु। एवं जस्ट आसिक होटेल पहुँचलु। होटेल पहुँच फ्रेश होना ब्रेकफास्ट करा जाऊँगी। तो काल किसी भी खिया है बहुत टायर्ड लगे। ब्रेकफास्ट कर ब्रेकफास्ट कर सारापर रेस्ट नबू तापर कौन अच्छे कौन नहीं देखिए सब। ब्रेकफास्ट परोटा खाईदे जीवा कौन तो गाइस ब्रेकफास्ट सरला। ब्रेकफास्ट सरिकिना आम एपटू पलि आसुँ फटो फटो पिला उठू ये रेस्ट नबू। रूम चेकिंग होनी रूम आमको से 11 देला। तो देलापर रूम टे फ्रेश हो तो जहाँ भी टे शोक ठीक से शोना जिते जाए शोक भलसे तापर जहाँ हम मस्त भी हो पचे गोटे देख आम पिला ये जादा फोटो फोटो उठाऊँ ना ब्रेकफास्ट कर। गुड आफ्टरनून गाइस। तो गाइस टाइम पाखापाखि 2:30। तो ये मुझे जस्ट शोई उठली से आसिक एत टायर्ड हो आसिकना जस्ट शोई पड़ी। तो जस्ट निद भांगा उठिना खावा जाऊँ। तो आम होटेल भितर रहीचु। मो रूम आपको देखो कौ टाइप मो रूम देखो 309 मो रूम। आम 3 जन अच्छे। ब्यूटीफुल बालकनी टाइम मिलता हमको बढ़िया व्यू देखा। लंच करा जाऊँ। तो लंच करी लंच कर सारापर गोटे कौन नेटवर्क अच्छी कहते तो जावा तो सीटी जीवु। तो आगे लंच करके आसू देखिए कौन हो मत तो भल लगुनि। मो तंटी फंटी दर्ज होगा। ये रूमटा एत जोर ठंडा लगुच। आम रूमटा टोटल सब रूमटा एत जोर ठंडा लगुच बरफ उपर बस। तो आगे मैं लंच करके आसू भाव नेचर पार्क जीवु कि जीवु। गुड इवनिंग गाइस। तो फाइनल लंच सारिक आसलु। तो आम गोटे प्रोब्लेम होगा कि आम सब पिला खाई आम टे शोई पड़ू ना। तो आमर टे खाଇବା नाला। तो 3टा बेले बंद हो से बंद कर लंच आनले। तो आम खाई बाहर। तो ये जाऊँ गोटे पार्क। तो नेचर पार्क तो पार्क ना। तो ये लगे तो जाऊँ कौन कौन हो वीडियो देखो। आम कि डायरेक्टर साहब 300 मैम और किसी मैम आम संगे रही गोटे पचास जीवु। जर्नी स्टार्ट होगा पार्क में कौन कौन हो सेयार कर स्टार्ट होगा। धीरे धीरे पहाड़ देखे हो तो पचार पहाड़ पटे रास्ते प्रबल थंडा ग्लोव्स भी नहीं खाली हाथटा रखी वीडियो कर हाथटा फाइनाल आम पहुँची गलु पार्क में। तो आम जाऊँ तो यहाँ हूँ नेचर पार्क गेट। आम सेपटे फिर म्यूजिक वीडियो शूटिंग चलती आगे से शूटिंग करते पचे पचे आस। प्रिंसिपल मैम और सार आम मिसिंग ना गोटे फटो उठाऊलु। तो फटो उठा सारा आम आउ गोटे जगह जाऊँ फटो उठा। तो सार सेपटे अच्छा बहुत मिसिंग सार मिसिंग बहुत बड़ी कोपरेट भाव फटो उठाऊँ बहुत खुशी लगे।
आम जब छाड़ी आसचु एत बाट तो सारे ही आम किसी किसी सार टोटाली बहुत मस्त कि आम केयर नौ बहुत खुशी लगे आते बंडिंग से आम फोटो उठे अपन सेयार करदेवी से फोटो गुड़ा आप देखिए केमती निश्चय कमेंट करें जाए आम फोटो उठा चलती सब फोटो उठा व्यस्त कहीं ना से तो म्यूजिक वीडियो शूटिंग कर मोर आज फोटो उठे उठे हाले तो नेट स्लो गोटे रील करा बाहर लगे नेट ही ना ये जन बुलूचु बहुत स्लो पूरा ऊपर देखा जाऊ केते ऊपर जाऊँ आउर ऊपर जाऊँ आईटा हूँ मैपटा आपड़ यहाँ देखिए आसीपारे आउ भल सिस्टमटा भी यहाँ होपर टोटाल बुलिया चाहती जदि जापर गोटे फोटो उठे नहीं जी गोटे फोटो उठे दी जन मिस गोटे फोटो उठे तो उठे सार कंटिन्यू केमती लगुच प्लेसटा कह टाइम आसवे बसवे खटी कर मस्त ये निआ लगेले आराम से मस्त व्यूटा अच्छे बहुत ब्यूटीफुल नजारा कुछ है यार। बहुत धंदा मु कान फान नाक पाक पूरा कोलाप्स हो गला थंडे जिते जिते ऊपर जाऊ से थंडा लगुच तंटी भी कम होगा तो थंडा होता मेडिसिन खाई मरी भी पूरा थंडे आउरे आम तो ऊपर चली देखा सब केत ऊपर जाऊँ हालत खराब है अरे एक तो पूरा पार्क टाइप आसला मिनी पार्क टाइप बढ़िया देखो छेड़ी कौन हो खटी कर झुलुच बस झुलुची थंडा जोर हो तंटी पूरा बढ़ीगला गोटे ब्यूटीफुल गोटे थर आसिक विजिट कर जाओ शिमला मनाली मुझे शुणी फास्ट टाइम आसते शिमला मन पूरा खुशी मस्त जबर सीट गाई जबर सीट जिते जो पूरा ऊपर पड़े आसले बाध्य लास्ट जैकेट भी पिंधि शिमला तो एक्चुअली शीत जगह भावुली एमती एत शीत न बरफ फरफ पड़ो कि बरफ जहाँ आम आसलु बरफ पड़ी बरफ पड़ो डिसेम्बर 15 आड़ पड़ो आम जो ड्राइवर अंकल से आसतु से कहला डिसेम्बर 15 भाई बरफ पड़ो फोटो फोटो उठा जाते उठा तो गाइस टॉप रे आसी साइला पर सभा ऊपर गोटे बढ़िया ब्यूटीफुल ये तो देखन सेटा देखो
तो गाइस हमर फोटो फोटो उठा सरीगला एठा में चलचु एते जल्दी जीवार कारण 5टार जति गेट बंद हेतु आरी भीतर राति सारा हरे कुछ करतो तो सब दूर या भीतर रोया माने नेक्स्ट लेवल पूरा को कहलो बरफ सागर सब आतला पूरा आईसी तो सब दूर दूर निकल एक छोटे छोटे गोटी साइड हम ले जाय तो आगे आउ सब कोडे गले भालूटा बढ़िया ठिया हमर बात खाइ देइ गले जस्ट लोग फोटो खिंचाल तो बहुत बढ़िया हम चालू सब एका क्या कर बुली वाले टोटल सब लोग बात सब जगह गुड़ तो फास्ट टाइम जो मैंने फास्ट टाइम कमेंट करी जो मैंने आसिया इच्छा से कमेंट करी तो आनीपर जी मत कम्फर्टेबल लगे आसिए निज फैमिली सह आसी क्लोज दोस्त सांग साथी आसी आराम से बुलीजे कलेज फलेज तरफ आसिले आप किसी बुली पारे आप प्रेसर गोटे जिन मैंने सार कही जिन करा सत कथा सार मैं आप लिस्ट जहाँ भी फैमिली संगे भिजिट करेंगे ना क्लोज दोस्त आसी भिजिट करेंगे ब्यूटीफुल जगह ब्यूटीफुल और मोबाइल कह असम फाइनल होटेल तो ये आम पूरा रेस्ट नौ ठंडार जाइना पूरा बथा रेस्ट नहीं ये कौन खियापिया करते शोब बहुत टायर्ड हो गले देखिए आम कौन कौन हो प्रोग्राम है तो आप सेयार करें ना वीडियो वेरी गुड इवनिंग गाइस तो एसे आम रूम रे पहुँची गलु नाक फिटुनी एत जोर ठंडा मैंने बहुत ऊपर पड़े ना ठंडा हो गला तो एबे आसी जस्ट रूम में पहुँचलु तो आम जो रूम में रहीचु ता भ्यू मुझे आपको खरा देखुली एबे किसी देखो अलग प्रकार भ्यू तार निश्चय कमेंट करी कहे तो गाइस हम पूरा फुल एंटरटेनमेंट कर बस कॉफी टी पीला कॉफी पी बस टीवी देखु एपट सब आदि मु लक्ष्मणाई पढ़ाई आदि बस टीवी लिखु सब हाँ केमती लागला लक्ष्मणाई कह तो जाइल जो ready-made packet. Seriously, you have to just dip in water, then it will become like this. Taste very bad, but you have to do it because we are in Shimla, so we have to survive. So that's why with the view. Nice. Very nice view. Yes, with the tea. So दिखा लो View actually is become blur because of the snide. Right now you can see the tea. Not that much interest right now. तो वेरी गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू तो आम टे स्नैक्स खाऊ जूस कौन मगीच French fries एंड स्प्रिंग रोल जो ज़्यादा खत्म हो गया है और ये भी बहुत अच्छा क्वांटिटी दिया है भर के प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छा लग रहा है वो वाला अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा और मेरा फेवरेट भी अधा खाई देथिला मोर मन नहीं वीडियो करियो तो एबे जस्ट हम वीडियो करछु पूरा मौसम एंजॉय करछु तो गाइस हमर खाइबा सरी गला तो हमर मैम डाकिथिला हम तो टिके आम जाइछलो हम वीडियो करि पेलिनी कि तो एबे हम खाई किना बस पळे आसलो तो एबे रेस्ट नबी तो आजिर वीडियो आपन केते लागे से निश्चय कमेंट करि कहबे भल लागितला लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करियो जमा बोलिए आज भी एति कि नेक्स्ट वीडियो देखाबो बाय।